हे नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नॉलेज इन हिंदी। और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास भी सैमसंग का मोबाइल है और आप उसमें जो टच का साउंड है, जब भी आप मोबाइल पे टच करते होंगे तो एक साउंड आता होगा, तो मैं आपको बताता हूँ कि आप उसे बंद या चालू कैसे कर सकते हो। आइए जानते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग में चले जाना है, आपके पास कोई सा भी सैमसंग का मोबाइल हो। इसके बाद आपको नीचे की तरफ जाना है, तो यहाँ मिलेगा आपको साउंड्स एंड वाइब्रेशंस। तो आपको इसे ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ी नीचे का ऑप्शन दिख जाएगा, टच साउंड। अगर आप चाहते हो इसे बंद करना तो बंद कर सकते हो, ये बंद ही अच्छा रहता है, पर अगर आप अनेबल करना चाहते हो तो अनेबल भी कर सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।